साहिल जी, आपके लिए बहुत ही प्यारा शायरी है, जरा ध्यान से सुनिएगा। साहिल जी, हमसे एक वादा करो हमें रुलाओगे तो नहीं। हमसे एक वादा करो हमें रुलाओगे तो नहीं। हालात जो भी हो कभी हमें भुलाओगे तो नहीं। हालात जो भी हो साहिल जी कभी हमें भुलाओगे नहीं। अपनी आँखों में छुपा कर रखोगे हमको। अपनी आँखों में छुपा के रखोगे हमको। और फिर किसी को दिखाओगे नहीं। किसी को दिखाओगे नहीं। आई लव यू साहिल जी।